दिस इज अ 270 रुपीज कीबोर्ड और ये Amazon पे बेस्ट सेलर था। तो मैंने सोचा कीबोर्ड सीखना है तो एक सस्ता सा टिकाऊ कीबोर्ड ऑर्डर कर ही लेते हैं। और ये Zebronics कंपनी की तरफ से आने वाला कीबोर्ड है। इसमें आपको 104 कीज स्टैंडर्ड मिल जाती है और साथ में आपको रुपी का भी लेटर मिल जाता है। और साथ में इसमें आपको 3 नोटिफिकेशन लाइट्स भी मिलती है, नम, कैप्स लॉक एंड स्क्रोल। एंड इसको टाइप करने का एक्सपीरियंस कोई बहुत ज़्यादा हाई नहीं था, ऑफ कोर्स बिकॉज ऑफ इसका रेट जो है। टाइपिंग एक्सपीरियंस इसका बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, टैक्टाइल फील करता है, बट 270 रुपये में और क्या ही एक्सपेक्ट करेंगे। और 270 रुपये में ऑफ कोर्स दिस इज अ वायर्ड कीबोर्ड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। बाय।